velocity of light in one medium remain constant for any distance. But when the medium change, the velocity of light also change. There may be certain properties in a particular medium. Those properties are related to electric field and magnetic field permissions. कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड को कितना आगे बढ़ने देगी, मैग्नेटिक फील्ड को कितना आगे बढ़ने देगी, कितना अलाउ करेगी, इनके बेसिस पर हर मीडियम लाइट वेव्स को इंटरफेयर करता है और इसलिए लाइट की वेलोसिटी डिफरेंट मीडियम में डिफरेंट हो जाएगी. द मैक्सिमम स्पीड ऑफ द लाइट वी हैव सीन इन ए मीडियम विच वी डू नॉट नो एंड दैट इज found everywhere in the space. Because we cannot go out of that medium, we don't know whether that is a medium or there is no medium. So humne uska naam rakh diya free space. Kyunki hum kabhi free space ke bahar gaye nahi hai. Free space kya hota hai? Ek star se dusre star jayenge. To beech ka jo rasta hai, hamare liye wo kuch nahi hai. और हम ये कह नहीं सकते कि वहां पर कुछ नहीं है. क्यों? क्योंकि उससे बाहर तो हम कभी गए नहीं, यूनिवर्स के बाहर. इसलिए हमने उसका नाम क्या रखा हुआ है? फ्री स्पेस. उस फ्री स्पेस में ये प्रॉपर्टीज होती हैं, दैट इज परमिटिविटी एंड परमिएबिलिटी. तो ये परमिटिविटी परमिएबिलिटी विच आर रिलेटेड टू एक्सपेंशन एंड प्रोपिगेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड, ये दोनों को अफेक्ट करती हैं. एंड बिकॉज ऑफ दैट द वेलोसिटी ऑफ द लाइट इज डिसाइडेड. अब किसी मीडियम में जाकर अगर ये प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएंगी तो वेलोसिटी भी चेंज हो जाएगी. सो व्हेन वी टॉक अबाउट ट्रांसमिशन ऑफ लाइट इन डिफरेंट मीडियम्स, देन देयर इज ए मीडियम वन. यहां पर लाइट ऐसे ट्रेवल कर रही है. द वेलोसिटी ऑफ लाइट एट दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट इज सेम. सो वी मेक द कंडीशन वेलोसिटी ऑफ लाइट इन वन मीडियम इज कॉन्स्टेंट. ओके, नाउ हियर इज अनदर मीडियम ऑन दिस साइड, दैट इज मीडियम टू. व्हेन दिस लाइट एंटर्स दिस मीडियम, we find there is a change in velocity. If there was velocity 1, this is another value of velocity, velocity 2, and it goes with this velocity. And compared to free space, this velocity is always less. V2 is always less. The maximum velocity we find is in the free space. Okay, but at this point, at this point, at this point, at this point, velocity is same. So again, velocity is constant. Unless there is a third medium. For this medium, this velocity is constant. So, now, we have one principle set. That velocity of the light is constant in any one medium. When the medium change, the velocity changes. ठीक है? तो इसको note कर लेते हैं. So velocity of light is constant for one medium. In other medium, it is another constant. Now, if we take ratio of the two, V1 and V2, constant upon constant, this will again be a constant. The comparison of velocity is again constant. Now, if one of the velocity we are taking in free space, that is velocity in free space, and velocity in medium, then this is characteristic of the medium. अब ये जो एक रेशियो आएगा, देखिए ये वाली वेलोसिटी
फ्री स्पेस ये तो कांस्टेंट है 3 × 10⁸। ये जब मीडियम बदलेगा तो कोई मीडियम उस वेलोसिटी को 3 × 2 कर देगा, कोई मीडियम उस वेलोसिटी 3 × 1 कर देगा, कोई 1.5 कर देगा, कोई 2.5 कर देगा। तो ये जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक है उस मीडियम की जो प्रॉपर्टी है कि वो वेलोसिटी को कितने टाइम्स कम कर देता है, उस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सो व्हाट इज रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए ट्रांसपेरेंट मीडियम एंड इट इज गिवन बाय ए रेशियो दैट वेलोसिटी ऑफ लाइट इज डिक्रीज्ड बाय हाउ मच अमाउंट और बाय व्हाट रेशियो। नाउ दिस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स mathematically we set it in such a way that it is always more than 1, because the maximum velocity of the light is in free space or velocity in the medium is always less. So refractive index hamesha kaisa aayega? More than 1. Because velocity of light in free space is maximum, so its value is always more than 1. This is the refractive index of a material. This is fundamental definition. Okay, now we come to the next property. Here we find this is medium 1, this is medium 2. Iske beech mein ye jo surface banegi, this is surface between the two. The face of this medium as observed by this, then this is known as interface. We will use the word for this interface. Dono ke beech ka face. Okay. Now we have observed one very strange phenomena which we will explain, and that phenomena is whenever a light ray enters from first medium to second medium, but its direction is not perpendicular to the interface. If it has certain angle, it has certain angles, then we find it does not go in the same direction. This will change its direction, and इस direction को छोड़कर वो ऐसे चली जाएगी. This. So, if this is free space and this is any medium, then this will always bend this way. अब इस वे को, इस पाथ को एक्सप्लेन करने के लिए हम क्या करते हैं? At this point of incidence, we make a perpendicular here. This is normal at this point of the surface, normal to surface. Then this ray which is reaching this plane is making certain angle with the normal, and we call it angle of incidence, and this is incident ray. Ye ray jo isme jayegi, we find it is not in the same direction and it has bent. This is what we have observed in the nature. अब नेचर में हमने जो ऑब्जर्व किया है, हम लोग उसकी एक्सप्लेनेशन बना सकते हैं, हम उसको चेंज नहीं कर सकते. सो वी हैव टू स्टडी इट लाइक दिस कि बेंड होती है. ओके, जब ये बेंड होगी तो इसकी दो डायरेक्शन बेंड की हो सकती है, आइदर इट बेंड दिस वे और इट बेंड दिस वे. बट इफ इट इज गोइंग फ्रॉम फ्री स्पेस टू एनी मीडियम, इट ऑलवेज बेंड टूवर्ड्स नॉर्मल. ये वाली डायरेक्शन क्या कहलाएगी? टुवर्ड्स नॉर्मल. और अगर ये इधर जाती तो क्या कहलाती? अवे फ्रॉम नॉर्मल. सो दिस हैज बेंड टुवर्ड नॉर्मल. ओके, दैट इज देयर, बट द मेन इंपॉर्टेंट थिंग इज व्हाट? दैट इट चेंजेस इट्स पाथ, इट चेंजेस इट्स डायरेक्शन. दिस इज इंपॉर्टेंट. सो व्हेन ए रे फॉलिंग ऑब्लिक टू द इंटरफेस एंटर्स ए डिफरेंट मीडियम, it changes its direction.
This phenomena, changing the direction, is called refraction. Refraction. Okay. So now we make it in detail. There is a medium one, there is a medium two. Now we don't say this is free space. It may be any one medium, like this is water and this is glass. This is glass or this is water. One is kerosene oil and one is turpentine oil. One is glycerin. All these things are transparent. Jisme se light ja sakti hai. Okay. Now, there is a light ray incident from this direction. Since the light is incident from this direction, we say this is incident ray. Okay, we will study a bit of nomenclature. This will be known as incident ray, and there will always be arrow on it. If you don't put an arrow in your diagram, then it's not a ray, it is only a line. Okay, now this is what? Interface. This is point of incidence. At this point of incidence, on this surface, we draw a normal. This is a normal N. The incident ray enters the transparent medium and we find that it leaves its original path and bend in any one way. Yahan se idhar wali bend ki direction, this direction will be known as towards normal. Aur ye wali direction ko kya bolenge? Yes. Away from normal. Okay. So, ये कैसे मुड़ी है? Towards normal. हमने दोनों तरह के incidents देखे. ये depend करता है इसके pair पे. This may be glass, this may be water, this may be water, this may be glass. तो हमने इसमें देखा, रूल्स इसके बनाए, ऑब्जर्व किया. ये जो रे है, ये मुड़ी हुई रे है, वी विल कॉल इट रिफ्रैक्टेड रे. रिफ्रैक्टेड रे. ओके, नाउ दिस रिफ्रैक्शन, दिस फिनोमिना इज लिविंग इट्स ओरिजिनल पाथ, इज नोन एज रिफ्रैक्शन. सो वी विल राइट इट. Refraction is phenomena of light in which light entering from one medium to the other changes its direction at the point of incidence on interface. इसमें एक special चीज याद रखिए, जब तक ये इस मीडियम में है ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन होगी. यहां पर इसने अपनी लाइन तोड़ के डायरेक्शन चेंज की, पर डायरेक्शन चेंज करने के बाद दूसरे मीडियम में ये फिर स्ट्रेट लाइन होगी. तो डायरेक्शन सिर्फ कहां पर चेंज होती है? ऑन द इंटरफेस. दूसरे मीडियम में चेंज नहीं होगी कि यहां पर ऐसे गई फिर ये ऐसा मूर्ति चली गई. नो, सिर्फ चेंज कहां पर होगा? वेर एवर देर इज ए yes, point of incidence. Only at that point, and after that, again it will go straight. अच्छा, अब इसके हमने rules देखे. Rules. ये जो दोनों medium है, sometimes it bends towards the normal, and sometimes it bends away from the normal. तो इसके हमने, this is normal, this is incident ray, this is the original path, and in this case it has gone like this.
अब ये वाली बेंडिंग, व्हाट इज द नेम ऑफ दिस बेंडिंग? यस, अवे फ्रॉम नॉर्मल. दिस इज मीडियम वन, दिस इज मीडियम टू, दिस इज केस वन, दिस इज केस टू. पहला देखिए, व्हेन द रे बेंड टुवर्ड्स नॉर्मल, देन वी से दिस मीडियम इज डेंसर. ये मीडियम कैसा है? डेंसर कंपेयर टू मीडियम वन. फिर से, व्हेन द रे बेंड्स अवे फ्रॉम नॉर्मल, देन दिस सेकेंड मीडियम इज नोन एज रेयरर मीडियम. रेयरर, ठीक है. सो दिस कंडीशन ऑफ डेंसर एंड रेयरर इज नॉट रिलेटेड टू अवर डेफिनेशन ऑफ मास एंड डेंसिटी. दिस इज रिलेटेड टू ऑप्टिक्स, सो वी कॉल इट ऑप्टिकली डेंसर. एंड दिस इज ऑप्टिकली रेयरर. ऑप्टिकली रेयरर. ओके, सो दीज आर द रूल्स. इसको अब हम ऐसे ही रूल्स में लिख लेते हैं. नंबर वन, इन सम मीडियम इट बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल. ये हमने दोनों की डेफिनेशन लिख दी, ऑप्टिकली डेंसर, ऑप्टिकली रेयरर. अब एक कस्टम की बात, मोड़ने का काम कौन करता है? तो याद रखिए, ये तो सीधा सीधा जा रहा था, मोड़ने का काम किसने किया? सेकंड मीडियम ने. ये भी सीधा जा रहा था, मोड़ने का काम किसने किया? सेकंड मीडियम ने. ठीक है, तो हमेशा मोड़ने का काम कौन करेगा? सेकंड. सेकेंड मीडियम हमेशा बेंड करने का काम करेगा, मोड़ने का काम करेगा. इसलिए हम जो इसमें क्वांटिटी निकालेंगे, अब उस क्वांटिटी को देखिए. दिस इज इंसिडेंट रे विद द नॉर्मल, इट मेक्स अ पर्टिकुलर एंगल एंड आफ्टर रिफ्रैक्शन दिस एंगल चेंजेस विद द नॉर्मल. दिस, ये एंगल दोनों अलग अलग है, इसको हम कहेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस. एंगल ऑफ इंसिडेंस ये, और ये वाला एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर. एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, राइट. ओके, सो ये नॉमिनक्लेचर हो गया. फिर से, देर आर टू मीडियम्स, मीडियम वन, मीडियम टू. There is an interface between the two. One ray travels here, which is having certain angle with the face other than the 90 degree. Then, with the normal, it makes a certain angle that is known as angle of incidence. When it enters a different medium, then it leaves its path and bend either towards normal or away from normal. This is towards normal bending. And this is away from normal bending. When it bends towards normal, we say the second medium is optically denser. When it bends away from the normal, then we say the second medium is rarer. ठीक है? तो ये knowledge हमारा vice versa हो सकता है, that if a light enters a denser medium, how it will bend towards normal. ये हमको याद रखना है. ठीक? Okay. Now, after knowing all this, we will see another fact, and that fact is that when a light enters this interface, we have made many normals, and
many different angles of incident rays. Okay, ये जो different angles हमने बनाए, incident ray को भेजा अलग अलग, यहां पर incident ray is going with this certain angle, and then this angle we change. For I1 we get a value of refraction angle R1, then we change this angle as I2. Value is changed. We find that this R2 has also changed. Then we change again I3 and we find here is R3. Whenever we are changing angle of incidence, the angle of refraction is also changing. Now, if we find a ratio, that ratio is sine of angle I and sine of angle R. For this, again, we find it for this. And we find for this. हम क्या देखते हैं, I की वैल्यू चेंज हो रही है, sin I, sin Y, sin I, that will also change. पर ऑटोमेटिकली दिस R विल चेंज इन सच ए वे दैट sin I1 अपॉन sin R1, इफ दिस वैल्यू कम्स हियर ए नंबर, देन दिस इज सेम नंबर, दिस इज सेम नंबर. ये नंबर कैसा रहता है, सेम मींस रेशियो ऑफ द टू ऑलवेज रिमेन सेम कांस्टेंट. वट एवर इज द वैल्यू ऑफ आई वन, आई टू, आई थ्री, आई फोर, आई फाइव, वट एवर इट इज, ऑटोमेटिकली आर विल टेक अनदर वैल्यू. और वो वैल्यू किससे डिसाइड होगी, इससे डिसाइड होगी. और इससे किस तरह से डिसाइड होगी, देखिए साइन आर हमेशा कैसा बनेगा, साइन आई अपॉन म्यू. ये ठीक है, तो ये होता है कॉन्स्टेंट. तो आर की वैल्यू साइन आई अपॉन ए कॉन्स्टेंट, अगर हम आई को चेंज करेंगे तो आर चेंज हो जाएगा. आई से आर कैसे चेंज होगा, साइन के रेशियो में, नॉट डायरेक्ट. तो म्यू की कुछ पर्टिकुलर वैल्यू है, लेट अस से म्यू इज इक्वल टू 1.5. तो साइन आई डिवाइडेड बाय 1.5 इज साइन आर. अब आप आई की कोई भी वैल्यू रखिए, यू विल गेट ए करेस्पॉन्डिंग वैल्यू ऑफ आर. इस तरह से आई को चेंज करेंगे, आर ऑटोमेटिकली चेंज होते जाता है. सो अब फिर से साइन आई अपॉन साइन आर, ये क्या है, म्यू. आर ये एंगल है. अच्छा, अब मुझे ये बताइए, ये इधर जा रहा था, ये है बेंड और डेविएशन. डेविएशन का मतलब मोड़ना. ये इसका स्ट्रेट रास्ता था और ये क्या बना है, डेविएशन. तो जिसका आर छोटा होगा उसका डेविएशन कैसा होगा, बड़ा हो जाएगा. ये सबको समझ में आ रहा है. फिर से, जिसका आर, ये हमको दिख रहा है आर इतना बड़ा है, अब ये आर छोटा हो गया, इसका मतलब ये रास्ते से, फिर से देखिए, ये एक मीडियम है, इसमें हमने ये एंगल दिया से 40 डिग्री और ये 30 डिग्री. एक दूसरा मीडियम है, इसमें हमने आई दिया वही 40 डिग्री, लेकिन यहां पर आर जो है ये हमको मिला 20 डिग्री. दिस इज मीडियम
2. This is medium 3. 20 डिग्री, ये 20 डिग्री का आर है, ये 30 डिग्री का आर है, दोनों का इंसिडेंट 40 है. तो बताइए मीडियम 2 और मीडियम 3 किसने ज्यादा बेंड किया? मीडियम 3 ने ज्यादा बेंड किया. दिख रहा है कैसे निकाला हमने कि ये 40 था, ये 40 है, तो इसने कितना बेंड कर दिया? 10 डिग्री. और कहां ले आया इसको? 30 पे. ये 40 है, ये पूरा 40 है, ये 40, और इसने इसको कितना बेंड किया? 20 बेंड किया और 20 पे ले आया. तो बेंडिंग पावर किसकी ज्यादा है? मीडियम 3 की. अब रिफ्रेक्टिव इंडेक्स निकालते हैं इस फॉर्मूला से, कांस्टेंट निकालते हैं. कांस्टेंट में ऊपर कौन है? आई. दोनों का आई कितना है? 40. नीचे कौन है? आर. किसका आर छोटा है? इसका आर छोटा है. अगर इसका आर छोटा है तो इसका कांस्टेंट क्या हो जाएगा? बड़ा. इसका कांस्टेंट लार्जर. सो फॉर दिस म्यू बिकम लार्जर एंड फॉर दिस म्यू बिकम स्मॉलर. अब हमने म्यू को रिलेट कर लिया. किससे रिलेट कर लिया? इट हैज गॉट ए स्मॉलर म्यू, इट हैज गॉट ए स्मॉलर पावर ऑफ बेंडिंग. इट हैज गॉट ए लार्जर म्यू, इट हैज गॉट ए लार्जर पावर ऑफ बेंडिंग. तो म्यू इंडिकेटर बन गया. म्यू इज ए मेजरमेंट, म्यू इज ए इंडिकेटर ऑफ व्हाट इज द पावर ऑफ दैट सेकेंड मीडियम टू बेंड. तो उससे हमने एक थंब रूल क्या बना लिया? जिसका म्यू ज्यादा होगा वो बेंड ज्यादा करेगा. मैथमेटिकली देखा आपने. अब मैंने आपको इन्फॉर्म किया वॉटर हैज ए म्यू 1.33, ग्लास हैज ए म्यू 1.5. तो आपके दिमाग में क्या इमेज आएगी? कौन ज्यादा बेंड करेगा? ग्लास विल बेंड मोर. देन आई टेल यू, इन्फॉर्म यू दैट डायमंड हैज ए म्यू इक्वल टू 2.5, 2.4. यू आर सरप्राइज्ड. क्यों? हम तुरंत समझ गए कि डायमंड की क्या स्पेशलिटी है, वो कैसा बेंड करता है. टू द वेरी लार्ज एक्सटेंट 2.4. जबकि ग्लास सिर्फ कितना बेंड कर सकता है? 1.5. वाटर कितना करता है? 1.3. ग्लास 1.5, डायमंड 2.4. तो म्यू रिफ्रेक्टिव इंडेक्स इज ए इंडिकेटर ऑफ पावर ऑफ बेंडिंग ऑफ द सेकेंड मीडियम. समझ आ गया? सो अब ये इस पर भी डिपेंड करता है इस सेकेंड मीडियम फर्स्ट मीडियम के कंपेरिजन में कितना ज्यादा पावरफुल है. ठीक है? सो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स म्यू इज रिफ्रेक्टिव इंडेक्स म्यू इज ए नंबर इंडिकेटिंग द पावर टू डेविएट लाइट फ्रॉम इट्स पाथ. Okay, so you see these are similar quantities and the ratio of two will be only a number and it has no units, no dimensions. Okay, now this refractive index, later we can prove that this bending of the light is due to change in velocity. क्यों लाइट बेंड हो जाती है? तो उसका रीजन है कि दूसरे मीडियम में उसकी लाइट की वेलोसिटी डिफरेंट होती है. कैसे डिफरेंट होती है और क्यों ऐसा होता है, दैट वी विल एक्सप्लेन यू इन डिटेल व्हेन वी आर डूइंग वेव ऑप्टिक्स, कि ये किस तरह से दूसरे मीडियम में जाकर बेंड हो जाती है और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? वेलोसिटी. सो इफ द वेलोसिटी इन द सेकेंड मीडियम इज लेस, इट विल बेंड टूवर्ड्स normal. If the velocity is more, then it will bend away from normal. ये होता है. So the basic cause of refraction is change in velocity. This is a very important statement. याद रखिए. The basic cause of refraction is change in velocity.
And what is refraction? Leaving its path and deviating from its path. That is refraction. Now, इन दोनों का हमने रिलेशन बनाया. म्यू का पहले हम एक रिलेशन बना चुके हैं एंड अकॉर्डिंग टू दैट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू इज इक्वल टू वी वन अपॉन वी टू. व्हाट इज वी वन? द मीडियम इन विच द रे वॉज ट्रेवलिंग अर्लियर. What is V2? The medium 2 which is bending the light. This is equal to sin I upon sin R. Yeah. So this relation you have to remember and we can prove it. We will prove it later. So refractive index, there are two methods of calculation. We can calculate it with ratio of velocity and we can calculate it with sin I upon sin R. So basically refraction ka cause kya hai? Phir se? Yes, change in velocity in the different medium is the cause of refraction. Theek hai? Okay. This angle has to be there. Agar ye angle nahi hai, to yaad rakhiye, this is normal and if there is incident ray in this direction, this. If this is incident ray, then what is the angle I here? Zero. Angle, no. Vaisili maine likha. I is what? Angle between ray and the normal, not the surface. Ye surface hai, face, aur ye normal hai. तो नॉर्मल के साथ जो एंगल बनता है दैट इज आई. तो यहां पर आई कितना है? जीरो. और दिखने से क्या लगता है? राइट एंगल है. वो याद रखिए, यहां पर आई की वैल्यू जीरो है बिकॉज आई इज मेजरमेंट विद द नॉर्मल. अब अगर आई की वैल्यू जीरो हो जाती है, ये आई की वैल्यू अगर जीरो तो ये भी क्या हो गई? जीरो. तो आर भी जीरो होगा. अब आर क्या होता है? That is angle with the normal. इसी normal के साथ R बनाएंगे. कितना? Zero. So this will go straight. इधर भी zero है तो इधर भी zero है. So this gives us one thumb rule that any ray which comes normal to the surface will go straight without deviation. Simple दिखा. But that follows the rules of refractive index. Refractive index से ही हमने निकाला कि ये zero angle पे आएगी तो zero angle पर जाएगी. And we will note it down. In normal direction. ठीक है. So this is रिफ्रैक्शन. इसके साथ एक छोटा सा रूल अब हम और लेते हैं. दैट इज रूल ऑफ रिवर्सिबिलिटी. रिवर्सिबिलिटी, रिवर्सिबिलिटी का रूल ये हमको बताता है दैट इफ वी हैव वन ऑब्जेक्ट हियर एंड वी टेक ए रे एंड हियर इट गोज इन दिस वे, देन इफ वी पुट एन ऑब्जेक्ट हियर एंड वी टेक दिस रे रिवर्स, तो यहां आने के बाद ये इधर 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 नहीं जाएगी, ये इसी में ही आएगी इन द सेम पाथ. That means the path of the ray in one direction is reversed back if we reverse the direction of the ray. इसको थोड़ा सा अगर हम और आगे बना दें कि यहां पर ये एक सरफेस है और इस सरफेस में जाने के बाद ये ऐसे बेंड हो गई, तो हमने क्या किया? हमने यहां से इसको ऐसे भेजा इस रे को.
अगर हम इस डायरेक्शन में भेजेंगे तो यहां आकर ये कौन सा रास्ता पकड़ेगी, इस पूरे में सेम यही रास्ता पकड़ेगी, और यहां जब आएगी तो यहां से निकल के ये रास्ता पकड़ेगी, इफ वी आर सेंडिंग इट दिस वे. दिस इज रूल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, दैट इट विल ऑलवेज रिवर्स इट्स पाथ वेन एवर वी रिवर्स इट एट एनी वन पॉइंट. This is reversibility. Yeah, this is rule of reversibility. And now in the next class, we will find out many relations related to refractive index. If there is one phase, more than one phase, three phases, we reverse the mediums, then what will happen, and how do we make, or how do we find out the refractive index. One thing I would like to remind you and write here, that this refractive index is whose credit, medium 1 ki credit hai ki medium 2 ki credit hai. To answer hai, ye credit medium 2 ki hai. क्यों? मीडियम वन में तो इंसिडेंट रे अपने सीधे रास्ते से जा रही थी, उसको बेंड करने का काम किसने किया? मीडियम टू ने. तो ये पावर किसकी है? मीडियम टू की. एंड वी विल राइट इट दिस वे, रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम नंबर टू. पर अगर ये रे मीडियम वन से ना आके किसी और से आती तो ये किसी और एंगल पर बेंड करता. इसलिए दिस इज ए पेयर, refractive index of medium number 2 only with reference to medium number 1. So we will write it medium 2 1. Now what does it indicate? Mu 2 1, the incident ray is coming from medium 1, usko right mein likhna hai, aur refract kaun karega? Medium 2, usko pehle likhna hai. So this will be known as mu 2 1. In some cases, in some writers prefer writing it this way, some write it this way. One से enter आए करेगी, two में निकलेगी. So all these notations says, एक चीज आप सब में common देखेंगे, mu के साथ क्या चिपका हुआ है? Two, two, two. One we can place here and there, anywhere. And this is this. Mu 2 1 is always V1 upon V2. Velocity in medium 1 to velocity in medium 2. Right? Okay.